हेलो फ्रेंड्स। पिछला वीडियो में आपने देखा इसका फर्स्ट पार्ट, इसी का ये कंटिन्यूड पार्ट सेकंड पार्ट है। तो उसमें मैंने आपको बताया था, ये देखिए ये कैबिनेट और ये सब पावर सप्लाई और सब कुछ मैंने बताया था। अगर वो मिस कर दिया आपने वीडियो तो आप देख, मैं इसको आई बटन में दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, आप उसको देख सकते हैं। और उसमें थोड़ा सा रिकैप कर देता हूँ और रिकैप करने के बाद मैं बताता हूँ कि मैंने आपको क्या क्या बताया था। ये देखिए मदरबोर्ड मैंने लिया था, इसमें सारा कुछ आपको बताया था डिटेल में कि ये क्या क्या की चीज़ें हैं इसके अंदर लगेगा, कैसे कैसे कॉन्फ़िगर करना है इसको। तो ये देखिए 4 स्लॉट हैं, ये रैम के 4 स्लॉट हैं और ये 4 स्लॉट हैं रैम के। और ये है पीसीआई का, फिर से मैं बता रहा हूँ पीसीआई 5। और ये है आपका एनवीएमवी स्टोरेज का, M.2 का स्टोरेज है। एक एनवीएनवी ये है और एक एनवीएनवी आपका इधर है। ये एनवीएन मीन्स ये देख रहे हैं, ये एनवीएनवी है। तो तीन आप M.2 3 लगा सकते हैं इसके अंदर, और 4 आप रैम लगा सकते हैं जिसका 128 GB का हो, वो आप लगा सकते हैं 128 GB का। ठीक है। और ये सब के बारे में मैंने बताया, ये टाइम नहीं लेते हुए मैं आगे बढ़ता हूँ। और उसके बाद मैंने बताया था आपको ये इसके अंदर फिर इसका प्रोसेसर बताया था, ये बताया था आपका लिक्विड कूलर। और लिक्विड कूलर पूरा डिटेल में आपको बताया था और इसका वीडियो भी आपको दिखाया था मैंने अनबॉक्सिंग का। ये देखिए ये वीडियो है, अगर मैं इसको दिखाऊं फिर से लेकिन ज़्यादा टाइम ले लेगा। ये टोटल अनबॉक्सिंग के वीडियो है ये देखिए चल रहा है वीडियो। तो मैं ज़्यादा नहीं इसको ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, फिर आप पिछले वीडियो में आप जाके देख सकते हैं। कंप्लीट अनबॉक्सिंग है ये, और अनबॉक्सिंग से ये आप इसको देख सकते हैं। ये देखिए कंप्लीट किया हुआ, कैसे कनेक्शन करने हैं सारा मैंने आपको, मैं फास्ट फॉरवर्ड करके बता रहा हूँ, सारा मैंने आपको बताया था। तो इसके लिए मैं टाइम नहीं लूँगा आपका, और मैं फिर चलता हूँ अब नेक्स्ट पे। आपको बताया प्रोसेसर, ये प्रोसेसर अनलॉक प्रोसेसर है, आपको पता है ये अनलॉक प्रोसेसर है पूरा। क्योंकि थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ कर दूं, ये जो प्रोसेसर है इसके अंदर आप मैंने नंबर जो चूज किया है वो है 13900 के का मतलब होता है अनलॉक, अनलॉक प्रोसेसर। ये देखिए लिखा हुआ है ना अनलॉक, ये दिखा दूँ आपको थोड़ा सा जूम करके। ये देखिए ये आपको अनलॉक लिखा हुआ है यहाँ पे, ये अनलॉक प्रोसेसर है। तो और सब प्रोसेसर अनलॉक नहीं होंगे, लेकिन ये अनलॉक है क्योंकि इसके अंदर आपको ओवरक्लॉकिंग कर सकते हैं। आप इसके अंदर अपने मदरबोर्ड अगर आपको अलाउ करता है तो आप इसको ओवरक्लॉक कर सकते हैं। तो इसकी जो और इसकी गारंटी, इसकी जो वारंटी आ रही है वो भी आपका 3 साल के वारंटी के साथ है। 3 इयर्स की वारंटी है इसकी, और 253 वाट इसका टर्बो पावर कंजम्पशन है। इसके अंदर अब देखेंगे एक और भी प्रोसेसर होते हैं। एक प्रोसेसर जैसे 13700F, तो ये i7 का F प्रोसेसर है। F मीन्स हो गया आपका जिसमें नॉन जीपीयू होगा, इसके अंदर जीपीयू इनबिल्ट नहीं होगा। और एक आएगा प्रोसेसर 13, इसी का नंबर होगा 13700 बिना एफ का, इसमें आपका इनबिल्ट जीपीयू होगा, ग्राफिक्स कार्ड होगा। तो इससे फायदा क्या है, मैं तो कहता हूँ आप ये प्रोसेसर लें जिसमें ग्राफिक्स कार्ड लगा हो। पहले आप उसको इससे बनवाएं और चला कर देखें कि आपका काम चल रहा है नहीं चल रहा, किसी भी लो एंड पीसी में, जैसे नीचे के पीसी मैंने बनाया उसके लिए। और नहीं चलता है तो आपको ग्राफिक्स कार्ड लगाना है, क्योंकि इसके अंदर और इसके एफ के अंदर ज्यादा से ज्यादा 2000 से 3000 का फर्क पड़ता है पैसे का, रुपए का। ठीक है ना।
अगर 10 जनरेशन वगैरह में लेंगे तो मेरे ख्याल 1000 से 1500 का फर्क पड़ेगा, उससे 1500 रुपये का फर्क पड़ता है। तो एक बार ट्राई कर सकते हैं कि जीपीयू आपको ग्राफिक्स कार्ड लेना है कि नहीं लेना है, वो इस पर डिसाइड हो सकता है। लेकिन ये तो इनबिल्ट ग्राफिक्स कार्ड मैंने प्रोसेसर दिया हुआ, ठीक है। और नेक्स्ट है पावर सप्लाई। ये देखिए, ये टोटली मॉड्यूलर पावर सप्लाई है। और ये देखिए सब इसके अंदर आप देख सकते हैं। ये देखिए सारे केबल अलग अलग है। मॉड्यूलर मीन्स होता है कि आपका केबल और डिटैच हो जाता है, सारे केबल अलग अलग हैं। ये देखिए इसके अंदर ये ग्रुप, ये इसके वो बने हुए हैं, इसके अंदर केबल लगते हैं सारे। ये केबल अलग है, उसका 12 वोल्ट का केबल अलग है, सीपीयू का केबल अलग है, आपका जीपीयू का केबल अलग है, ठीक है ना। और एचडीडी का या एसएसडी का केबल अलग है। सारे पावर पावर केबल अलग अलग है। तो इसको आप देख सकते हैं, ये 1200 वाट का है, देख रहे हैं, ये 1200 वाट का है। और इसकी एफिशिएंसी है 80+। ये देखिए प्लेटिनम एफिशिएंसी 80, और 90% ये एफिशिएंसी डिलीवर करता है 90% तक। 90% एनर्जी ये लिखा हुआ है, ये देखिए 80%, और ये लिखा हुआ है कि ये 90% तक आपको एनर्जी ये दे देगा। मीन्स अगर ये 1200 वाट का है तो 80% हुआ, 1000 वाट आपको आउटपुट मिलेगा ही मिलेगा। 200 वाट आपका आउटपुट कहाँ जाएगा, हीट में कन्वर्ट हो जाएगा, हीट में। तो जितना लेस होगा, मतलब 80% से जितना अच्छा एफिशिएंसी होगी उतना हीट कम निकलेगा। हीट कम निकलेगा तो आपका जो मदरबोर्ड है या इसका प्रोसेसर है वो उतना ही कूल चलेगा। ये देखिए उतना ही कूल रहेगा। तो इसका मैंने अनबॉक्सिंग तो आपको दिखाई दिया था, फिर भी आपको थोड़ा सा रिकैप करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए इसके अंदर है, ये देखिए बहुत ही प्यारा पावर सप्लाई है ये। और ये देखिए आपने शायद देखा ही होगा, फिर भी मैं दिखा देता हूँ कि जिससे आपको थोड़ा सा रिकैप हो जाए। मैं फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ और दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये है पावर सप्लाई। बहुत ही बढ़िया पावर सप्लाई है, देख रहे हैं। चलिए अब नेक्स्ट पे चलते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, मैं नेक्स्ट पे जाता हूँ। और हाँ, उसके बाद मैंने आपसे प्रोडक्ट लिया है, वो है सैमसंग का 980 प्रो 2 TB का। ये 2 TB है, 980 प्रो है, 980 प्रो M.2 NVMe ये है। इसका लेंथ जो है वो 2280 ही है। और इसकी स्पीड जो है वो देखेंगे आप 7000 मेगाबाइट पर सेकेंड है, 7000। और PCI 4 के लिए बना हुआ है ये। और इसका जो कैश मेमोरी है ये देखिए 1 GB DDR4 HD रैम, 1 GB का कैश मेमोरी है। यानी कि आप इसमें कैश मेमोरी क्लियर भी नहीं करेंगे तो भी ये जल्दी फुल नहीं होगा और आपका सिस्टम हैंग नहीं करेगा। और इसकी वारंटी जो है वो 5 साल की है। तो एक तो मैंने ये चूज किया है जो 2 TB का है, और वारंटी ये कॉस्टली है। प्राइस मैं आपको बाद में रिवील करूंगा सबका। तो दूसरा मैंने लिया है 1 TB का XPG का, ये भी सेम है, सेम PCI 4 का ही है, लेकिन 1 TB का है। तो आप ये दो आप ये ले सकते हैं और अपना थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं, क्योंकि जो अच्छी चीज बन रही है तो अच्छा होगा ही, इसका प्राइस भी अच्छा होगा। अब मैं चलता हूँ, हाँ ये आपको दिखाता हूँ। ये है रैम, डोमिनेटर, डोमिनेटर रैम है ये। और ये DDR5,
ये DDR5 का रैम है और ये भी 7000 मेगाहर्ट्ज का मैंने लिया है। DDR5 का 7000 मेगाहर्ट्ज का रैम लिया है। अब सोच सकते हैं इतनी स्पीड, हाई स्पीड पे आप चलाएंगे आपका सिस्टम चलेगा। और ये दो लिया, 32 GB का मैंने ये रैम लिया है, क्योंकि दो का सेट ही आता है। ये जो आप देखेंगे दो का सेट आता है और ये 32 GB का है, 16x2, ये देखिए 32 GB का है, DDR5 है। और इसका जो कूलिंग है, सबसे मेन चीज है DHH कूलिंग जो है वो पेटेंटेड करा रखा है। यानी कि आप इस तरह की कूलिंग है, सेल्फ कूलिंग, यानी कि ये आपका इसका बोर्ड वगैरह सब कुछ कूल रहेगा और ज्यादा हीट नहीं निकलेगा इसका। तो ये एक इसका प्लस पॉइंट है। ये DDR5 मदरबोर्ड के लिए बनाया हुआ है और इसके कूलिंग का आपको मैंने बता ही दिया। 8 GB LED लाइट भी 8 GB। और इसका वीडियो मैं आपको दिखाता हूँ, वो वीडियो देखिए तो थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाएगा कि ये है क्या चीज। तो इसका वीडियो है वो मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए। ये तो पहले वाला XPG का है, इसको देख सकते हैं XP का। हाँ, ये है PCI ए डाटा का, ये तो ए डाटा का। और उसके बाद आपको आएगा, हाँ ये है डोमिनेटर। ये देखिए 7000 मेगाहर्ट्ज तक का ये DDR5 डोमिनेटर जो रैम है। ये देखिए इसमें RGB लगा हुआ है, सब कुछ RGB लाइट के साथ है और बहुत ही प्यारा प्रीमियम लुक लगता है जब आप देखेंगे। ये देख रहे हैं आप, ये प्रीमियम लुक के साथ है, ये देखिए। और कूलिंग इसके जो है, कूलिंग बहुत बढ़िया है। और जब ये बोर्ड में लगता है तो वाकई बहुत ही बढ़िया होता है। ये देखिए, देख रहे हैं, देख लीजिए, देखिए 35 डिग्री तक ये मेंटेन करेगा और वोल्टेज वेरिएशन ज़्यादा पावर भी नहीं लेता है। ये देखिए जब इसमें रैम स्लॉट में जाता है तो ये सेम मैंने कैबिनेट मैंने सेम लिया है। तो बहुत बढ़िया है, आप इसको बना सकते हैं और उसका फीडबैक आप लोग मुझसे शेयर कर सकते हैं। अगर नहीं बनाने आता तो आप मार्केट में जाकर बनवा भी सकते हैं किसी को अगर जरूरत हो तो। क्योंकि आपको जब ये थोड़ा सा नॉलेज रहेगा ना तो आप मार्केट में जाएंगे। इसी मेन मकसद से मैं ये वीडियो बनाता हूँ कि आप लोग कहीं जाएंगे तो थोड़ा बहुत आपको नॉलेज रहेगी, तो आप वो टेक्निकली बात कर सकते हैं कि भाई मुझे ये बनाना है। नेक्स्ट, ये है GPU। बहुत ही प्यारा GPU है, ये गीगाबाइट का है और गीगाबाइट एनवीडिया, ये देखिए गीगाबाइट एनवीडिया एरोस GeForce DDR6 390 एक्सट्रीम PIC 16 24 GB का है। वाटर प्रूफ, मतलब इस पे लिक्विड कूलर अलग से लगा हुआ है। इतनी कूलिंग करना, इतना मतलब टॉप का इसका वो है ना, वो कि इसके अंदर अलग से लिक्विड कूलर साथ में नहीं लगाया, अलग से दिया हुआ है, इंटीग्रेटेड नहीं है, बाहर से लिक्विड कूलर है। और इसकी जो क्लॉक फ्रिक्वेंसी है 1785 1785 मेगाहर्ट्ज है। क्यूडा कोर देखिए 10496, ये सबसे प्लस पॉइंट है कि आप अपना रेंडरिंग, अगर वीडियो एडिटिंग या कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं तो रेंडरिंग और एडिटिंग दोनों एक साथ कर सकते हैं। रेंडरिंग आराम से हो जाएगा, जब आप एक्सपोर्ट करेंगे फाइल को तो वो रेंडरिंग करने में टाइम भी लगाएगा, फटाफट आपका एक्सपोर्ट हो जाएगा। और 384 बिट देखते हैं मार्केट में आपको 128 बिट तक मिलती है, तो वो काफी अच्छी मानी जाती है। 384 बिट DDR6 का है मेमोरी इंटरफेस। तो इसकी भी वारंटी 5 साल की है। तो ये आपका इसके वीडियो दिखाता हूँ, आप वीडियो देखिए और उसके बाद इसको डिसाइड कीजिए कि ये थोड़ा सा अनबॉक्सिंग क्या है। और थोड़ा सा मैंने इसका गेम भी प्ले किया है तो उसको दिखा रहा हूँ, आप देखिए। ये देखिए
ये देखिए इसका इस पैकेट में आता है और बहुत ही प्यारा लुक है। ये देखिए ये अलग है और इसका रेडिएटर फैन अलग है। ये आपको क्योंकि इसके अंदर मैंने जो टॉल वाला लिया है टावर आपका जो कैबिनेट वो इसी के लिए लिया है कि दोनों तरफ, एक तरफ तो यही कूलर लगेगा, एक तरफ ही इसके अंदर ग्राफिक्स कार्ड का फैन लगेगा और रेडिएटर लगेगा। ये देख सकते हैं कितना बढ़िया उसमें जो आपको ये देखिए ये देखिए सबसे बड़ी चीज मैं ये बताना चाहता हूँ, थोड़ा सा पीछे करके ये देखिए, ये देखिए ये देखिए इसमें जो, हाँ ये चीज मैं बताना चाहता हूँ, ये देखिए ये आपका डिस्प्ले पोर्ट है, एक दो तीन, तीन तो डिस्प्ले पोर्ट है, 3 डिस्प्ले पोर्ट है इसके अंदर, और एक दो तीन, 3 HDMI है। तो आप 6 मॉनिटर तो यहां लगा सकते हैं, 6 मॉनिटर यहां लग जाएगा। अब 2 कहां लगेगा, 2 आपका जो मदरबोर्ड में 2 है ना, एक HDMI और डिस्प्ले, वहां से आपको 2 मॉनिटर लग जाएगा। लेकिन ये तब काम करेगा जब आप इंटेल का जो नॉन एफ प्रोसेसर लेंगे, नॉन एफ, एफ वाला नहीं, एफ में इनबिल्ट ग्राफिक्स नहीं होता है, उसमें ये काम नहीं करेगा। लेकिन जो नॉन एफ प्रोसेसर होगा, जैसे इसका नंबर है, जैसे एक एग्जांपल देता हूं 12400, इसमें कर जाएगा काम। अगर 12400F लेंगे इंटेल का तो इसके अंदर ये इनबिल्ट नहीं होता है ग्राफिक्स, तो इसमें काम नहीं करेगा, ठीक है। या 13400 आप ले लीजिए, 13400 में कम कर जाएगा। 13400F लेंगे तो आपको इसमें ग्राफिक्स आपका इनबिल्ट ग्राफिक्स काम नहीं करेगा, ऑनबोर्ड ग्राफिक्स काम नहीं करेगा। सिर्फ यही करना पड़ेगा, जिसके इसके अंदर है 6 डिस्प्ले तो आप इसमें लगा दीजिए, और आपको जरूरत है तो 2 डिस्प्ले चाहिए, और उसके वॉइस में जाके इसका जो है इनबिल्ट आपका आएगा, इनबिल्ट ग्राफिक्स या फिर ऑनबोर्ड ग्राफिक्स, इसको जाके एनेबल कर दीजिए। ये एनेबल होगा या फिर डिसेबल होगा, तो आपको एनेबल कर देना। ये ऑन होगा या ऑफ लिखा होगा तो आपको ऑन कर देना है, तो ये भी चलेगा आपका ग्राफिक्स, और ये आपका ग्राफिक्स कार्ड भी आपका डिस्प्ले चलेगा, प्लस आपका इनबिल्ट ग्राफिक्स भी चलेगा। तो इससे आपको 6 + 2 8 ट्रेडिंग सेटअप आप बना सकते हैं। तो ये सोचिए कि ये पीसी जो है, आप इस पीसी को एक 4K वीडियो एडिटिंग, 4K वीडियो एडिटिंग, ठीक है, और 8 डिस्प्ले ट्रेडिंग सेटअप प्लस 4K गेमिंग, यानी कि 150 FPS तक आप ले जा सकते हैं। अगर 4K पे नहीं 2K पे खेल रहे हैं तो ये 200 FPS से ऊपर चला जाएगा। इस टाइप का ये ग्राफिक्स कार्ड है। अगर 1K में खेल रहे हैं, मतलब 1080p खेल रहे हैं, तो ये 250 FPS चला जाएगा। लेकिन आपको मॉनिटर भी उसी हिसाब से लेना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो मेरा जो होगा वो इसी पे होगा कि इतने FPS का मॉनिटर कहाँ मिलेगा, तो वो मॉनिटर में मैं दूंगा आपको, नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा। आप अगर ये पीसी लेने का प्लान कर रहे हैं तो वो मॉनिटर लेंगे तो आपका बहुत ही बढ़िया सेटअप बनेगा। नेक्स्ट जो है प्राइस, मदरबोर्ड आपका जो है वो 26,000 का है। CPU 13,900K जो है वो 57,000 रैम 2 लिए हैं 32 GB के 34,000 का, मतलब 17,000 का एक है। 1200 वाट का पीसी क्रॉसएयर 33,000 का। NVMe 2 TV सैमसंग का 16,000 का, और उसके बाद लिया है मैंने XP डाटा का 1 TB का 5200 का 5,200 का। इसलिए लिया कि ये जो पावर सप्लाई, सॉरी ये स्टोरेज डिवाइस था वो 16,000 का था, लेकिन मैंने 3 TB करने के लिए 3 TB का आपको स्टोरेज मिल जाए। इसमें आपका तो प्रोग्राम रहेगा,
जो आपका प्रोग्राम वगैरह चलता है या ओएस वगैरह जो होती है, विंडो वगैरह होगी, वो सब कुछ इसमें रहेगा। प्लस आप ये A1 टीवी में अपने डाटा भी रख सकते हैं, तो इसके अंदर आपको स्पेस मिल जाएगा। पावर सप्लाई AIO कूलर जो है वो 38,000 का है। सबसे महंगा है वो देखिए 2,35,000 का आपका गीगाबाइट का RTX DDR6 3090, ये है 2,35,000 का। क्रॉस एयर 7000 RGB टेम्पर्ड, ये 27,000 का। तो ये टोटल जो आपका जो आ रहा है, टोटल जो आ रहा है ये देखिए वो है 7,71,000। अगर आप इसमें मॉनिटर लगा लेते हैं तो वो भी जो मॉनिटर मैं बताऊंगा वो लेके आपको 5 लाख का, 5.5 लाख का पड़ जाएगा। ये देखिए अंडर 5। अगर और भी चीजें आप इसमें से ऐड करेंगे तो 5 लाख का तो हो ही जाएगा। तो ये पीसी बनाए और मुझे फीडबैक दें। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को, वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें, क्योंकि हो सकता है किसी को जरूरत हो और वो ढूंढ रहा हो तो उसको ना मिले, तो आप शेयर कर सकते हैं, जिससे उस पर्टिकुलर बंदे को आसानी होगी ढूंढने में और जाके वो पीसी बनवा सकता है मार्केट में। तो प्लीज सब्सक्राइब करें आप, सब्सक्राइब लाइक करके और कमेंट करके पूछें कि आप इसमें क्या आपको डाउट है, और शेयर भी करें इसको। ये 3-4 चीज आपका काम है, मैंने अपना काम किया है, आप भी अपना काम करें और मुझे इजाजत दें। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्साइटमेंट के साथ।